हेलो फ्रेंड्स, आई क्यू जी के टिक 01 पे मैं पी कुमार आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में फिजिकल टेस्ट टंकन और आंसू की परीक्षा कब होगी, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको पता चल जाएगा। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, इसका नोटिफिकेशन जो 2014 में आया था, इसमें मेंस में कुल 52,784 अभ्यर्थियों ने सफलता प्राप्त की थी। फ्रेंड्स, ये जो लिस्ट है 110 पेज में दिया गया था जो लोग सफल हुए थे। फ्रेंड्स, कुछ लोग कुछ कारण से असफल रहे थे हिंदी में और जीके में, फिर या रोल नंबर भरने में या न्यूनतम अर्हता से कम अंक लाए थे, जिस कारण असफल रहे थे। फ्रेंड्स, देखिए कि ये जीके पेपर में कुछ लोगों ने रोल नंबर, बुकलेट नंबर या सेंटर कोड गलत किए या भरना भूल गए, इस कारण असफल रहे थे। वहीं जीके पेपर में लोग न्यूनतम अर्हता से कम अंक लाए थे, जिस कारण वो असफल रहे थे। फ्रेंड्स, वही बात हिंदी में भी था। हिंदी के पेपर में भी कुछ लोग रोल नंबर, बुकलेट नंबर और सेंटर को डालना भूल गए थे, जिस कारण डिस्क्वालीफाई हुए थे। और कम अर्हता के कारण भी कुछ लोग डिस्क्वालीफाई कर दिए गए थे। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि टेंडर 16/3/2021 तक पूरा कर लिया जाना था आयोग द्वारा, लेकिन टेंडर लगभग न लिए जाने के कारण 16/3/2021 से बढ़ाकर अब जो फ्रेंड्स 23/3/2021 तक टेंडर का समय आ गया है। फ्रेंड्स, बात करते हैं ये टेंडर 23 तक अगर पूरा हो जाता है फ्रेंड्स, तो इस आयोग अगली परीक्षा कब लेता है, इसके ऊपर हम लास्ट में चर्चा करते हैं। आइए जानते हैं कि आंसू लिपिक में कुछ लोग जिसका पद 1605 था फ्रेंड्स, उसमें मात्र 183 लोग ही सफल हुए थे। आइए जानते हैं कि किस कारण ये असफल रहे या सफल हुए। फ्रेंड्स, टोटल ये देखिए 183 लोगों ने सफलता प्राप्त की थी आंसू लेखन में। वहीं डिस्क्वालीफाई लोगों की सूची ये है फ्रेंड्स। लिस्ट ऑफ कैंडिडेट डिस्क्वालीफाई इन टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट में फ्रेंड्स 73 लोग डिस्क्वालीफाई हुए थे। वहीं हम बात करते हैं कि लिस्ट ऑफ कैंडिडेट डिस्क्वालीफाई इन स्टेनो टेस्ट। स्टेनो टेस्ट में फ्रेंड्स 210 लोग जो है डिस्क्वालीफाई हुए थे। वहीं हम बात करते हैं कि डिस्क्वालीफाई इन बोथ स्टेनो एंड टाइपिंग टेस्ट। स्टेनो और टाइपिंग टेस्ट में 560 अभ्यर्थियों ने डिस्क्वालीफाई किया था। फ्रेंड्स, हम देख रहे हैं कि टाइपिंग, स्टेनो, ये इसमें या दोनों में लोग असफल हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स, टाइपिंग या स्टेनो हार्ड होने वाला है, तो इसीलिए फ्रेंड्स ये वीडियो बनाने का मेन मकसद था कि आप लोग टाइपिंग और स्टेनो की शुरुआत कर दें, ताकि आयोग जब ले तो आप उसमें सफलता पा सकें। फ्रेंड्स, हम बात करते हैं कि इसमें इस कितना कुल पद है। तो फ्रेंड्स, ये इसके लिए जो है 13,120 पद है फ्रेंड्स, जिसमें से फ्रेंड्स 980 जो है 980 फिजिकल का है। वहीं हम बात करते हैं कि 12,140 में 12,140 में फ्रेंड्स 4139 जो है पद ये टाइपिंग का है। 4100 और नॉन टाइपिंग का पद जो है फ्रेंड्स वो 8,001 है। तो हम आशा करते हैं कि आप लोग अच्छा नंबर लाए होंगे और आपको नॉन टाइपिंग मिले। अगर नहीं मिलता है, टाइपिंग का मिलता है, तो फ्रेंड्स हम सबके लिए उसके लिए भी तैयार रहेंगे, फिजिकल के लिए भी और टाइपिंग के लिए भी। फ्रेंड्स, हम बात करते हैं कि ये फिजिकल और टाइपिंग की परीक्षा कब होगी। तो फ्रेंड्स 23 मार्च तक अगर आयोग टेंडर को पूरा कर लेता है, तो फ्रेंड्स ऐसा आशा है कि होली के बाद, फ्रेंड्स होली सामने है, होली के बाद फिजिकल और टाइपिंग टेस्ट, स्टेनो टेस्ट ये लिया जाए। ये आयोग इस पर पूरी तरह से तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स, क्योंकि हमको लगता है 2 बार ये टेंडर का डेट बढ़ा है। तो फ्रेंड्स
होली के बाद या होली से पहले जस्ट ही आयोग इस पर नोटिफिकेशन डालेगा। फ्रेंड्स, हम आशा करते हैं या हम ये कहना चाहते हैं फ्रेंड्स कि आप प्लीज़ टाइपिंग और फिज़िकल की प्रैक्टिस अभी से शुरुआत कर दे, ताकि अगर आयोग लेता है तो ज़्यादा टाइम देगा नहीं परीक्षा में और आप छूटे नहीं। इसलिए फ्रेंड्स, हम ये गुजारिश करते हैं कि फिज़िकल और टाइपिंग जल्द स्टार्ट कर दें। थैंक यू फ्रेंड्स। अगर आपको ये वीडियो कैसा लगा या फ्रेंड्स आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हैं, हम उसका जवाब ज़रूर देंगे। थैंक यू फ्रेंड्स।